सावन के पहले सोमवार पर किशनगढ़ में झमाझम बारिश, शिव भक्तों में उमड़ी भीड़। सावन के पहले सोमवार को शहर में झमाझम बारिश के बीच शिव भक्ति का खास नजारा देखने को मिला। मंदिरों में श्रद्धालुओं की भीड़ उमड़ने लगी। पुरुष, महिला और बच्चे भगवान शिव की पूजा अर्चना में लीन नजर आए। मंदिरों में हर हर महादेव के जयकारों से माहौल भक्ति में हो गया। बारिश के बावजूद श्रद्धालुओं का उत्साह कम नहीं हुआ। कई श्रद्धालु भीगते हुए शिवालय पहुंचे और जलाभिषेक कर पुण्य लाभ अर्जित किया। सावन के पहले सोमवार को लेकर शहरवासियों ने विशेष उत्साह देखा गया। महिलाओं ने व्रत रखकर विशेष पूजा किया, वहीं बच्चों ने भी भक्ति में बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। शहर की सड़कों पर कांवड़ियों की टोली शिव नाम का जाप करते हुए नजर आई। सिर पे गंगाजल से भरी कांवड़ की लिए श्रद्धा शिवालयों की ओर बढ़ते दिखाई दिए। कांवड़ यात्रियों ने जगह जगह रुककर भजन कीर्तन भी किए। प्रशासन की ओर से श्रद्धालुओं की सुविधा के लिए जगह जगह पानी व स्वास्थ्य शिविर की व्यवस्था की गई है। पुलिस ने भी ट्रैफिक व्यवस्था को संभालते हुए कांवड़ यात्रा को सुगम बनाया।